हाय गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो अभी जो है शाम हो गई है। शाम के समय आज मैं रात में डिनर में बना रही हूँ चिकन बिरयानी, जो कि मेरा बेटा का फेवरेट है। तो यहाँ पे जो है मैं चावल भिगो के रख दी हूँ और जो है चिकन को भी जो है दही में जो है मैरिनेट करके रख ली हूँ मैं। तो आधा घंटा पहले ही जो है पहले मैरिनेट करके रख ली थी। और यहाँ पे प्याज जो है काट के चिकन के लिए जो है प्याज फ्राई कर ली हूँ। और यहाँ पे अदरक लहसुन को जो है अच्छे से जो है पूरा पीसना नहीं है और थोड़ा सा क्रश करके जो है डाल दूंगी। तो इसमें खड़ा वाला ना ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए अदरक लहसुन का जो है पेस्ट जो है मैं यहाँ पे डाल दी हूँ। डाल के उसके बाद जो है थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी अदरक लहसुन को। उसके बाद अदरक लहसुन फ्राई हो जाने के बाद यहाँ पे जो है मैं जो चिकन मैरिनेट करके रखी थी वो मैं जो है डाल दूंगी। तो थोड़ा सा मैं दही ली थी, ज़्यादा नहीं ली थी। तो छोटा वाला जो दही का पैकेट होता है वो मैं लेके मैरिनेट करके रखी थी। मैरिनेट करके उसके बाद जो है मैं चिकन के साथ जो है अच्छे से जो है फ्राई करूँगी। और यहाँ पे मैं चावल भी जो है चढ़ा दी हूँ। तो चावल ये मैं जो है इंडिया गेट चावल ली हूँ। और यहाँ पे देख सकते हो कोई भी जो है ना जो बिरयानी वाला चावल होता है वो ले सकते हैं। और चावल मेरा 80% यहाँ पे पक गया है। तो चावल का पानी जो है मैं निकाल दे रही हूँ और निकाल के ना इसको बड़े बर्तन में जो है फैला दूंगी। और चावल में ना मैं जो है नमक और तेज़पत्ता डाल दी थी और थोड़ा सा नींबू डाली थी मैं। तो इससे जो चावल खिला खिला रहता है। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है, और इसमें चिकन में मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर मैं डाली थी लास्ट में। और चिकन मेरा बनकर रेडी हो गया है बिरयानी के लिए। और हल्का सा ना लास्ट में पानी डाल दी थी मैं, थोड़ा सा, मतलब ग्रेवी थोड़ा सा रहे इसके इसीलिए। और यहाँ पे मैं प्याज को जो है फ्राई कर ले रही हूँ। तो प्याज ये बेरेस्ता के लिए जो है बिरयानी के ऊपर जो पड़ता है ना थोड़ा थोड़ा प्याज, तो ये वाला चावल प्याज में फ्राई कर ली हूँ। और यहाँ पे जो है फाइनली मैं दम लगाने के लिए थोड़ा सा जो है, तो ये प्याज फ्राई करने के पहले ही जो है फ्राई करना था, लेकिन मैं भूल गई थी। तो यहाँ पे जो पतीला में जो बनाना है ना उसी में जो है मैं थोड़ा सा काजू को जो फ्राई करके निकाल लूँगी। तो तेल में थोड़ा सा फ्राई करके काजू को निकाल के, और उसके बाद ना काजू फ्राई हो जाने के बाद निकाल ली हूँ। उसके बाद थोड़ा सा पतीला में, जो जिस पतीला में दम लगाना है उसमें थोड़ा सा दूध डाल दूँगी नीचे। और दूध डाल के और थोड़ा सा घी और दूध डाल दी हूँ ताकि नीचे जो है चिपके ना। और यहाँ पे देख सकते हैं मैं थोड़ा सा पहले जो है चावल का लेयर लगा रही हूँ। तो चावल का भी लगा सकते हैं, चिकन का भी लगा सकते हैं। तो मैं चिकन मेरा पका हुआ था तो नीचे मैं चावल ही लगा दे रही हूँ। और उसके बाद चावल लगाने के बाद उसके बाद जो है चिकन जो है मैं यहाँ पे लेयर लगा रही हूँ। तो लेयर आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, चिकन भी लगा सकते हैं, चावल भी लगा सकते हैं, तो जैसा आपको ठीक लगे। और यहाँ पे चिकन के लेयर लगा के उसके बाद जो है मैं फिर से जो है चावल लगा दूँ। और साथ में ऊपर में थोड़ा सा मैं बिरयानी मसाला, थोड़ा सा जो है घी यहाँ पे जो है डाल दूँगी। और थोड़ा सा ना यहाँ पे चावल का जो पानी था ना वो भी जो है ऊपर से थोड़ा थोड़ा डाल दूँगी, क्योंकि चावल का पानी देने से ना वो अच्छा सा जो है ना पकता है थोड़ा सा। और थोड़ा सा मतलब एकदम सूखा सूखा नहीं रहता है। तो चावल का पानी ज़रूर से, ये चावल का जो पानी निकाली थी ना उसको मैं फेंकी नहीं थी, इसको भी जो है रख दी थी। तो ये चावल का पानी देने से ना बहुत अच्छा एकदम अच्छा रहता है, अच्छा लगता है, एकदम सूखा सूखा ड्राई नहीं लगता है। उसके बाद फिर से मैंने चावल का लेयर लगाया। तो ऐसे करके आप लोग 2-3 लेयर में लगा सकते हैं या फिर 2 लेयर में भी लगा सकते हैं, जैसा आप लोग का जो है जितना चावल है उस हिसाब से। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे अंडा भी जो है, तो बहुत कोई आलू देता है लेकिन मैं आलू नहीं दी थी, तो आलू के वजह से जो है बदले में अंडा यहाँ पे डाल दी थी। और अंडा डाल के, तो मेरे हस्बैंड को अंडा पसंद है, तो यहाँ पे जो है हाँ अंडा डाल दी हूँ। उसके बाद फिर से जो है चिकन का लेयर डाल दूँगी। तो ऐसे करके 2-3 लेयर डाल के, और उसके बाद जो है अच्छे से जो है ऊपर से थोड़ा सा, मैं जब जब लेयर डालूंगी ना तो थोड़ा सा घी डालना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा करके, ताकि जो है ना चावल एक दूसरे से चिपके ना। और जो है अच्छे से जो है, और ऊपर में भी जो है अच्छे से मेरा लेयर लग गया है। और लेयर लगा के चावल के ऊपर जो है थोड़ा सा ऊपर से मैं घी डाल दूँगी। और घी डाल के ऊपर से अच्छे से जो बिरयानी मसाला जो है डाल दूँगी। और ऊपर से जो है यहाँ पर बिरयानी मसाला डाल दी हूँ, डाल के और उसमें जो है उसके ऊपर से धनिया पत्ता भी छोटा छोटा बारीक में काट ली हूँ। तो ऊपर से धनिया पत्ता या पुदीना पत्ता कुछ भी डाल सकते हैं आपके पास जो है। और ऊपर से जो है यहाँ पे मैं मेरा बेरेस्ता जो रेडी करके रखी थी ना, बेरेस्ता और काजू जो फ्राई करके रखी थी, वो भी जो है ऊपर से मैं यहाँ पे देखिए ऊपर डाल दी हूँ। तो सारा लेयर मेरा लग गया है। और ऊपर से धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता दोनों जो है थोड़ा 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 करके डाल दी हूँ। और ऊपर से एक बड़ा मतलब भारी यहाँ पे मेरा जो है सिलोट का जो लोढ़ा होता है ना, वो जो है 15 से 20 मिनट तक ढक के यहाँ पर रख दी। तो फाइनली मेरा जो है बिरयानी बनकर रेडी हो गया है। और ऊपर में ना मैं थोड़ा सा हल्का सा नमक भी डाली थी,
तो स्वाद अनुसार आप लोग जो है नमक चेक कर लीजिएगा, उस हिसाब से डालिएगा। और ये बिरयानी मेरा देख सकते हैं एकदम खिला खिला बनकर रेडी हो गया है। तो किस किस को बिरयानी पसंद, मेरा बेटा का तो सबसे फेवरेट है, तो बहुत दिन से बोल रहा था मम्मी बिरयानी बनाओ बिरयानी बनाओ। तो यहाँ पे जो है मैं आज बोले कि चलो ठीक है आज बना ही दूँगी। तो देख सकते हैं बिरयानी मेरा गर्मा गर्म बिरयानी बनकर रेडी हो गया है। तो साथ में यहाँ पे रायता के साथ या सलाद के साथ आप लोग खा सकते हैं। तो मेरे घर में जो है ना मेरे हस्बैंड को दही पसंद नहीं है, इसलिए हम लोग जो है सलाद लिए थे और जो है मैं रायता बनाई थी अपने लिए। और यहाँ पे हस्बैंड को देखिए, चलिए मैं यहाँ पे अपने हस्बैंड का निकाल दी हूँ तो बिरयानी, और साथ में यहाँ पे प्याज भी काट ली हूँ। तो चलिए अब जो खाना दे देती हूँ और ख़ुद भी खा लूँगी। तो ये था मेरा आज का जो है डिनर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए और मेरे पेज को फॉलो कीजिए। मिलते फिर नेक्स्ट